अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हमारे पास एक पंजाब से कुरियर आया हुआ है। ठीक है, तो इसको ओपन करते हैं। ठीक है, यहाँ पे पंजाब से आया हुआ है जो, इसको ओपन करते हैं। ओपन करके देखते हैं कि इसमें कौन सा फ़ोन है और उसमें क्या प्रॉब्लम है। ठीक है, तो वीडियो में बने रहिए। इसको हम ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे वीडियो को थोड़ा फास्ट कर लेते हैं यहाँ से। ठीक है, ये हमारा दोनों J7 प्राइम है। J7 प्राइम का मॉडल है हमारा यहाँ पे, जिसका एक का तो ये है हमारा डिस्प्ले कनेक्टर, जो कि कनेक्टर टूटा हुआ है और सारा जो ट्रैक है वो डैमेज हो चुका है यहाँ पे। ठीक है, तो चलिए इसको बोर्ड को हम पहले यहाँ से निकाल लेते हैं, उसके बाद माइक्रोस्कोप में आपको दिखाते हैं इसका क्या व्यू है। देखिए, ये हमारा J7 प्राइम का बोर्ड है। बाकी पूरा कंडीशन तो यहाँ पर ठीक है, लेकिन जो ये हमारा डिस्प्ले कनेक्टर है, डिस्प्ले कनेक्टर का कंडीशन काफ़ी बुरा है। तो इसको हम रिपेयर करने का कोशिश करेंगे। इसका इंटरनल लाइन जो है ये भी डैमेज है। रुकिए, आपको यहाँ से दिखाते हैं। देखिए, ये जो हमारा इंटरनल लाइन है वो भी मतलब बुरी तरीक़े से डैमेज है। यहाँ पे काफ़ी ट्रैक देखने से लग रहा है कि ट्रैक कटा हुआ है। ठीक है, तो इसको हम रिपेयर करते हैं। आप वीडियो में बने रहें, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है, तो आप वीडियो में बने रहें।
ठीक है दोस्तों, तो इसमें काफ़ी वक्त लग गया हमें रिपेयर करने में और काफ़ी लॉन्ग वीडियो भी हो चुका है यहाँ पर। ठीक है, तो प्रिंट हमारा जो इंटरनल लाइन जो हमारा डैमेज था, कनेक्टर वगैरह सारा कुछ हमें जंपर करना पड़ा यहाँ पे। और जंपर करने के बाद से चलिए यहाँ पे आपको बोर्ड में फिक्स मिडिल में इसका बैठाते हैं और डिस्प्ले लगा के देखते हैं कि जो हमारा डिस्प्ले आया या नहीं आया। ठीक है, तो चलिए बने रहिए वीडियो में, आपको दिखाते हैं डिस्प्ले लगा के यहाँ से। तो इसी तरह कोई आपका फ़ोन हो जो आपको रिपेयर करवाना हो तो आप कुरियर कर सकते हैं। इस फ़ोन को हमें बनाने में बहुत मेहनत लगा इसको। देखिए डिस्प्ले लगा दिए, यहाँ से लगाने के बाद से हम यहाँ से डायरेक्ट चार्जिंग लगा देते हैं, क्योंकि जो हमारा बैक पैनल लगा हुआ नहीं है, पीछे करके हमें चिमटा से ऑन करना पड़ेगा इसे। देखिए ये हमारा डिस्प्ले आ चुका है, मतलब जो हमने कनेक्टर बैठाया था वो सक्सेसफुल हमारा वर्क कर रहा है, जिस वजह से हमारा डिस्प्ले आ गया। ठीक है, तो अगर कोई भी फ़ोन आपको रिपेयर करवाना हो इसी तरह से तो आप कुरियर कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही।